जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाते हैं। आज उनके गाड़ियों का पाप डे बनेगा। आओ देखते हैं कौन सी गाड़ी। चोरी की लगता है, यही गाड़ी चोरी की है। लेकिन उसे देखने से पहले बेटा मम्मी पापा से प्यार करने वाले लाइक सब्सक्राइब करो। और इसका तो पापड़ी बन ही।